तो हम लोग बना लिए हैं बाइक और हम लोग को भैया जो मैकेनिक है वो बताएंगे क्या क्या बनाए हैं। तो भैया क्या क्या बनाए आप? नया लगाया ऑप्शन। हाँ, मैंने लॉक खराब हो गया तो वो बनाए। उसके बाद आपका चेन का स्पॉकेट हाँ में रख दिया और अपना साइकिल स्टैंड लगाया नया स्टैंड है। और आपका इंडिकेटर इसको आ गया, ये देखिए। हाँ, मोबाइल अभी चुका है। तो थैंक यू भैया बनाने के लिए। मेरा बाइक ख़राब हो गया था, अभी देख सकते हैं बाइक का हालत क्या हो गया है। सब चक्का उकल खोल दिए हैं और बनाने के लिए दे दिया हूँ। तो आप लोग देखेंगे वीडियो में कैसा कैसा क्या हुआ है बाइक में मेरा, और क्या क्या सामान लगाएंगे नया। तो आप लोग को मिलेगा सब कुछ, तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और पूरा ही धर लीजिए ख़राब हो गया था 50% का जैसा मेरा बाइक। और क्या बोले, मैंने चेन भी ख़राब हो गया था, तो चेन को भी नया लगाया। उसके बाद मेरा सिंगल स्टैंड जो था वो भी टूट गया, सिंगल स्टैंड भी लगाएंगे। तो आप लोग वीडियो में भी समझ ही पाए होंगे कितना हालत ख़राब है मेरा बाइक का। तभी भी जैसे तैसे चला रहा था, किंतु आज सुबह में लगा मुझे कि आज बाइक नहीं चल पाएगा, इसलिए बनाने के लिए ला दिए मैं और बना रहे हैं। देखते हैं कितना बिल होता है, पता नहीं, आगे में वीडियो में आप लोग को पता चल जाएगा।
आगे का जो लॉक होता है जिसमें तो चाबी हम लगाते हैं बना लिए हैं वो बाइक, खराब हो और हम लोग को भैया जो मैकेनिक है वो बताएंगे क्या क्या बनाए हैं। तो भैया क्या क्या बनाए आप? बॉक्सर नया लगाया, बॉक्सर। हाँ, आगे मैंने वाला। लॉक खराब हो गया तो वो बनाए। उसके बाद आपका चेन का स्पॉकेट हाँ। को में रख दिया और अपना साइड का स्टैंड भी लगाया नया स्टैंड है। वजन देने में किया था तो उसको ध्यान लगा दिया और आपका इंडिकेटर इसको आ गया, ये देखिए हाँ, ओवर अभी चुका है। तो बाकी खत्म। तो थैंक यू भैया बनाने के लिए। तो दोस्तों हम लोग यहीं से सामान लिए था बाइक का, और भैया का दुकान भी है, आप नहीं धो लीजिए, थोड़ा डिस्काउंट भी देते हैं भैया। तो आपका एड्रेस बता दीजिए, कोई भी मेरा जो ऑडियंस है आ सकते हैं डिस्काउंट में लेने के लिए। नया बाजार टुमपरेंग रोड, हाँ, पंजाब बैंक के ऑपोजिट साइड। तो पंजाब बैंक है जो सामने, उसके ऑपोजिट साइड में आएंगे तो आप लोग यहाँ में थोड़ा डिस्काउंट भी देते हैं भैया, अपना सामान जो भी हो बाइक का पास हो। ठीक है, थैंक यू।